नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ग्रेनो न्यूज में। मैं हूं रोहित प्रियदर्शन न्यूज अपडेट के साथ। महंगाई के विरोध में आज है भारत बंद। विपक्षी पार्टियों ने किया था ऐलान। ग्रेटर नोएडा, दादरी, नोएडा, बिलासपुर में भी हुआ प्रदर्शन। जी हां, इस खबर पर हम आएंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट जो मैं हर वीडियो में दोहराता हूं, कहता हूं आपसे कि अगर अभी तक आपने हमारा YouTube चैनल ग्रेनो न्यूज सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे तुरंत सब्सक्राइब करें। उसके बाद आपको एक बेल आइकन दिखेगा, एक घंटी का सिंबल दिखेगा, उस पर क्लिक जरूर करें। जैसे ही कोई नई न्यूज़ हमारे YouTube चैनल ग्रेनो न्यूज़ पर अपलोड की जाएगी, उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि ये खबर ग्रेनो न्यूज़ YouTube चैनल पर उपलब्ध है। बढ़ते हैं उस खबर की ओर जो है महंगा तेल, गिरता रुपया और बढ़ती महंगाई। जी हाँ, ये खबर है और विपक्षी पार्टियों ने इसी को मुद्दा बनाकर, इन्हीं को मुद्दा बनाकर आज भारत बंद का ऐलान किया है। ग्रेटर नोएडा भी इससे अछूता नहीं है। नोएडा में भी प्रदर्शन हुआ है। ग्रेटर नोएडा के दादरी में समाजवादी पार्टी ने दादरी तहसील कार्यालय पर धरना दिया। देखते हैं। नौजवान, किसान, व्यापारी कोई भी आज संतुष्ट नहीं है। सब लोग परेशान हैं। पूरे देश में लगातार सोशल ग्रोथ खत्म हो रहे हैं, खत्म हो रही है। लोग विभाग में चले जाओ, कोई भी काम नहीं हुआ। प्रदेश के सारी नारी निर्यातन देख लीजिए, उनकी हालत देख लीजिए। जो आज प्रदेश में माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के आह्वान पर, अखिलेश जी के आह्वान पर प्रदेश में तहसीलों पर धरना प्रदर्शन समाजवादी पार्टी के द्वारा किया जा रहा है। उसका मेन जो बिजली, जो पेट्रोल, डीजल और गैस के जो दाम बढ़ाए हैं, जो हाहाकार पूरे देश में मच रहा है, किसानों के खिलाफ जो अत्याचार, कानून लॉ एंड ऑर्डर के खिलाफ जो यहाँ बलात्कार बढ़े, जितनी भी कानून व्यवस्था ध्वस्त हुई, किसान परेशान है। रोजगार देने का वादा किया था, रोजगार के लिए लोग सड़कों पर घूम रहे हैं, कहीं रोजगार नहीं है, युवाएं भटक रहे हैं, पुलिस का अत्याचार हो रहा है, नौकरी लेके काम किया जा रहा है। इन सबके खिलाफ समाजवादी पार्टी आज धरना प्रदर्शन कर रही है और आने वाले टाइम पे जरूरत पड़ी तो सड़कों पर उतरने का काम करेगी। इधर बिलासपुर में भी राष्ट्रीय लोकदल और कांग्रेस पार्टी ने संयुक्त रूप से प्रदर्शन किया, सड़क पर पैदल मार्च किया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ नारेबाजी की। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, राष्ट्रीय लोकदल जिंदाबाद, राष्ट्रीय लोकदल जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद। मोदी तेरे राज में, कटोरा मुद्दा के हाथ में, मोदी तेरे राज में। स्थानों पर ब्लॉक स्तर पर सभी कार्यकर्ताओं ने अलग अलग जगह पर शांतिप्रिय तरीके से निवेदन किया है कि पूरे भारतवर्ष को बंद किया जाए और इस गूंगी बहरी सरकार को ये चेताया जाए कि आप लोगों ने जो पूर्व में जो वादे किए थे, आपने जो बताया था लोगों को कि हमारे आने के बाद में डीजल, पेट्रोल, इनके जो समर्थक थे रामदेव जी जैसे महाराज, उन्होंने यहाँ तक कहा था कि 35 रुपये लीटर डीजल हो जाएगा। आज हम इनको बताना चाहते हैं कि आज जब आपकी सरकार आई है तो आज 35 रुपये डीजल की बजाय 75 रुपये कैसे हो गया, 72-73 रुपये का रेट कैसे हो गया। सबसे पहले तो मैं धन्यवाद करूंगा आप सभी का दिखाने वाला सहयोग करा इस भारत बंद के लिए। कांग्रेस पार्टी का हमेशा देश के लिए, आम जन के लिए काम करने का मकसद रहा है। 2013 में जब भाजपा सरकार आई, चुनाव में 2013 के चुनाव चल रहे थे, उस टाइम हमेशा नरेंद्र मोदी जी बोलते थे कि डॉलर का रेट मनमोहन सिंह की उम्र को पार कर रहा है, डीजल की कीमत दिन रात बढ़ रही है, वो सरकार की नाकामी है। सरकार का अगर पेट्रोल बढ़ता है तो सरकार अपनी नाकामी साबित करती है। तो मैं आज नरेंद्र मोदी जी से पूछना चाहता हूँ कि अगर डीजल का रेट आज 72-73 रुपये है, पेट्रोल 85 के आसपास पहुँच रहा है, तो क्या है केंद्र सरकार की नाकामी नहीं है? अगर केंद्र सरकार की नाकामी नहीं है तो कांग्रेस से डर कर आज राजस्थान में उन्होंने 4% वेट कम किया है।
और ये आज के हमारे जो भारत का आंदोलन, भारत बंद का आंदोलन जो हमारी पूरी कांग्रेस और विपक्ष ने किया है, उसका असर देखने को मिला है। राजस्थान में उन्होंने कल ही 4% वैट कम कर दिया है। इधर नोएडा में, ग्रेटर नोएडा में भी महंगाई के विरोध में प्रदर्शन किया गया। तो ये था अब तक का न्यूज़ अपडेट।